बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय व्यूअर्स। आज मैं आपके साथ एक बहुत ही ज़बरदस्त पुराने ज़माने का नुस्खा शेयर करने लगी हूँ। मैजिकल कावा, जिसके पीने से गला खराश, खांसी, रेशा, फ्लू सब तकालीफ से निजात मिलेगी। सर्दी में ये तकालीफ हर घर में होती हैं, तो आप ये पाउडर बनाकर एक दफ़ा रख लें और कावा बनाकर पिएँ। सालों पुरानी बलगम भी नहीं रहेगी। ये कावा कैसे बनेगा, वीडियो मुकम्मल ज़रूर देखें और वीडियो शुरू होने से पहले सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दें। मैजिकल कावा बनाने के लिए 1 टीस्पून या फिर 20 से 25 काली मिर्च, 10 से 12 सब्ज़ इलायची और इतने ही 10 से 12 लौंग, 3 से 4 दालचीनी के टुकड़े लिए हैं और ये 10 ग्राम लेमन ग्रास है। लेमन ग्रास गले की नालियों को साफ रखता है और सालों पुरानी बलगम को ख़त्म करने में मदद देता है। मलट्ठी नेचुरल जड़ी बूटी है, ये भी 10 ग्राम ली है। मलट्ठी गले को स्मूथ रखती है और खुश्क नहीं होने देती, हार्ट बर्निंग से रोकती है। उनाब 10 ग्राम है, ये भी नेचुरल है, विटामिन सी और पोटाशियम का हाई सोर्स है। एंटीऑक्सीडेंट है, खांसी होने से रोकता है और गले की तमाम तकलीफ को ख़त्म करता है। अब ये सब चीज़ें पैन में डालकर स्लो फ्लेम पर 1 से 2 मिनट ड्राई रोस्ट कर लेंगे। आगे इसमें एक और चीज़ डालेंगे, आपने वीडियो स्किप नहीं करनी। ये सब चीज़ें बहुत ज़्यादा रोस्ट नहीं करनी, बगैर फ्राई किए भी आप इसका पाउडर बना सकते हैं। जैसे ही इस तरह से हल्का सा धुआं निकलना शुरू हो जाए तो फ़ौरन ही गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। और ये एक और चीज़ जो इसमें डालेंगे, गुले बनफशा 10 ग्राम ली है। ये सांस की नालियों को साफ रखती है, खांसी, दमा, फ्लू और नाक की तमाम तकालीफ में बहुत मुफीद है। इसे भी डालकर इस तरह से मिक्स कर लेंगे। गैस का फ्लेम ऑफ है। इसे ड्राई रोस्ट करने की ज़रूरत नहीं, दूसरी चीज़ों की हीट ही काफ़ी है। अब ये सब चीज़ें एक बाउल में डाल देंगे और 2 मिनट ऐसे ही छोड़ देंगे। 1 टेबलस्पून शक्कर डालकर मिक्स कर देंगे। ये भी खांसी और हाजमे में बहुत मुफीद है। अब इसे मिक्सिंग जार में डालकर पाउडर बना लेंगे। मलट्ठी निकाल ली है, इसे अलग से कूंडी में पीस लेंगे, वो मशीन में सही पीसी नहीं जाएगी। तो ये पाउडर बन गया है। अब ये पाउडर एक बाउल में डाल देते हैं। मलट्ठी को अलग से कूंडी में पीसकर वो भी मिक्स कर दी है। इसे बिल्कुल पाउडर नहीं बनाया, हल्का सा दरदरा रखा है। अब इसे स्टोर करने के लिए एक एयर टाइट साफ़ और खुश्क जार में डाल देंगे। पहले जार के नीचे एक बाउल रख दिया है ताकि पाउडर साइडों पर गिरकर ज़ाया ना हो। आप ये पाउडर एक दफ़ा बनाकर पूरी सर्दियों के लिए रख लें और फिर जब दिल करे 2 मिनट में कावा बनाकर पिएं। मैजिकल पाउडर तैयार है। अब इसका कावा कैसे बनेगा ये भी बताएंगे। 2 कप कावा बनाने के लिए पैन में 2 कप से थोड़ा ज़्यादा पानी डालकर गर्म कर लेंगे और हाफ़ टी स्पून मैजिकल पाउडर डाल देंगे और पानी को बॉयल आने देंगे। इसमें और कुछ नहीं डालना। पुराने ज़माने में हमारी नानियाँ इस तरह से कावा बनाकर पिलाती थी और कोई एंटीबायोटिक नहीं लेनी पड़ती थी। बॉयल आने पर पैन पकड़कर 2 से 3 दफ़ा इस तरह से हिलाएंगे और 2 मिनट पकने देंगे। 2 मिनट के बाद मैंने गैस का फ्लेम ऑफ कर दिया है, तो ये देखें, ये इस तरह से डार्क कलर में आ गया है। अब इसे छान लेते हैं। ये 2 कप कावा तैयार है। सर्विंग कप में डालते हैं। मैजिकल कावा नज़ला, ज़ुकाम, फ्लू, खांसी, हर किस्म की सर्दी की बीमारियों के लिए बहुत मुफीद है। इसका टेस्ट मज़ेदार करने के लिए 1 टीस्पून शहद डाल देंगे और चम्मच से मिक्स करेंगे। शहद, काली मिर्च, लौंग और दूसरी चीज़ों के साथ मिलकर जल्दी असर करेगा। आप इसका पाउडर एक दफ़ा बनाकर रख लें और पूरी सर्दियाँ 2 मिनट में मैजिकल कावा बनाकर खुद भी पिएं और घर वालों को भी पिलाएं। इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा है। व्यूअर्स, अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिए और आप जिस सिटी या कंट्री से मेरी ये वीडियो देख रहे हैं फीडबैक ज़रूर दें। थैंक्स फॉर वॉचिंग द वीडियो। अल्लाह हाफिज़।